नमस्ते, वाव क्रिएशन चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे कि अचानक से बच्चे की नाक बहने लगे, अचानक से उसे बहुत ज्यादा छींके आने लगे, सर्दी जुकाम हो जाए और बहुत ही बच्चा चिड़चिड़ा हो जाए। ऐसे में आप ऐसा कौन सा उपाय करें जिसके कारण बच्चे को इंस्टेंट आराम मिले। सर्दी मौसम में तो बहुत ही जल्दी बच्चे बीमार होते हैं, बच्चों को सर्दी जुकाम जल्दी से लग जाता है और जो अभी कोविड-19 चल रहा है इस चक्कर में हमें बहुत ज्यादा चिंता रहती है कि बच्चे को कहीं सर्दी जुकाम ना हो जाए। तो उसके लिए एक ऐसा इंस्टेंट उपाय करेंगे जिससे कि बच्चे को काफी आराम मिलेगा और उसका सर्दी जुकाम बिल्कुल सही हो जाए। अगर आपको जानकारी पसंद आती है तो इसे सबके साथ जरूर शेयर करें क्योंकि बहुत सारे पेरेंट्स को अपने बच्चों की चिंता रहती है। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और नए दर्शक है तो सब्सक्राइब करें, एक बेल आइकन होता है उसे जरूर प्रेस करें। बच्चों को अचानक से छींके आने लगती है, बहुत ही तेज नाक बहने लगती है, एकदम से बच्चा रोने लगता है और चिड़चिड़ा हो जाता है। ऐसा बहुत सारे बच्चों के साथ अचानक से हो सकता है क्योंकि जब भी बच्चा या तो एकदम से एसी में सो रहा है, ठंडा मौसम है, तो उसकी वजह से बच्चों को एकदम से नाक बहने लग जाती है, बच्चों को सर्दी जुकाम हो जाता है, बच्चे को कई बार सरद गर्म हो जाता है जिसके कारण भी इस प्रकार से नाक बहने लगती है। कई बार आप एकदम से गर्म हो रहा होता है बच्चे को, ठंडे पानी से आपने नहला दिया तो भी इस प्रकार की समस्या हो सकती है। अगर आप बच्चों को मसाज दे देते हैं और तुरंत ही आपने ठंडे पानी से नहला दिया उसके कारण भी बच्चे को सर्दी लग सकती है। मौसम रहता है उस वजह से भी बच्चे को एकदम से सर्दी जुकाम हो सकता है, नाक बह सकती है, कोई इन्फेक्टेड होता है, जैसे किसी को छींक आ गई आसपास में, किसी को सर्दी जुकाम हो रहा है और उन बच्चों के साथ बच्चा है या फिर घर में किसी के इस प्रकार का संक्रमण हुआ है और बच्चा भी उसके संक्रमण में आता है तो इस प्रकार का सर्दी जुकाम उसे भी हो सकता है। अचानक से उसकी नाक एकदम से बहने लग जाएगी, बच्चा बहुत ज्यादा चिड़चिड़ा हो जाएगा। कई बार बच्चों के खाने का पूरी तरह से सही ढंग से उनको आहार नहीं मिलता है जिस कारण से भी बच्चे को इन्फेक्शन हो सकता है। पौष्टिक आहार न मिलने के कारण बच्चों को सर्दी जुकाम भी हो सकता है। सबसे बड़ा कारण होता है वह यह होता है कि कई बच्चे ऐसे होते हैं जो किसी चीज को लेकर जिद्दी होते हैं, चिड़चिड़े होते हैं और बहुत ही ज्यादा रोते हैं। रोने के कारण बच्चों का नाक सबसे पहले जाम हो जाता है, बच्चों का नाक बहने लगता है और बच्चा बहुत ज्यादा चिड़चिड़ा हो जाता है। ये बहुत सारे पेरेंट्स के साथ में होता है कि बच्चे बहुत ज्यादा जिद्दी होते हैं जिस कारण से बच्चों का नाक बहने लगता है, उनको सर्दी जुकाम हो जाता है और फिर हम उनके लिए बहुत ही ज्यादा परेशान हो जाते हैं। लेकिन यहाँ पर किसी भी कारण से अगर बच्चों को नाक बहने लगी है, सर्दी जुकाम हो गया है, लेकिन उसके लिए एक छोटा सा मसाज ऑयल बनाएंगे जिससे कि बच्चे को काफी आराम मिलेगा। जब भी बच्चों को सर्दी जुकाम हो जाए तो उन्हें हमेशा हम मसाज देते हैं ताकि बच्चे को काफी आराम मिले। अगर आपके बच्चे के साथ में इस प्रकार की समस्या हो गई है कि अचानक से नाक बह रही है तो आप इस ऑयल को बना सकते हैं। आपको लेना है एक कटोरी के अंदर थोड़ा सा सरसों का तेल, उसमें मिक्स करना है थोड़े से अजवाइन के दाने, उसमें मिक्स करना है चुटकी भर हींग, 1 या 2 लहसुन की कलियां जिनको आप कद्दूकस कर लीजिए और उसको भी ऐड कर दीजिए। हल्का सा तेल को अच्छे से गर्म होने दीजिए और फिर उसे ठंडा कर लीजिए। गुनगुने ऑयल से बच्चे को आप छाती पर, पीठ पर, कान के पीछे, यहाँ सिर के ऊपर, हथेलियों के पंजों में, पैरों के तलवों में और इस तरह से सब जगह पे आप मसाज दीजिए। आप देखेंगे कि बच्चे को काफी आराम मिला है, जो नाक बह रही थी वो बिल्कुल सही हो गई है और बच्चों को जो नथुने होते हैं उनके अंदर भी सरसों के तेल की इस तरह से उंगली लगा दीजिए जिससे कि बच्चे को काफी आराम मिलेगा। फिर आप मसाज दे उसके बाद इस बात का ध्यान रखें कि उसे एकदम से एसी कूलर के आगे बिल्कुल बच्चे को ना सुलाए, एकदम से पंखे के नीचे भी ना सुलाए, थोड़ा सा उसे अगर आप ओढ़ा सकते हैं तो ओढ़ा दीजिए। कपड़े जो होते हैं वो फुल आस्तीन के पहना दीजिए क्योंकि अगर मसाज देते हैं और फिर ठंडी हवा लगती है तो और भी ज्यादा परेशानी हो जाती है। इस बात का आप थोड़ा सा ध्यान रखें। बाकी आप मसाज देने के बाद अगर आप देखेंगे थोड़ी देर बाद ही तो बच्चे को काफी आराम मिलेगा। मैं तो ये कहती हूँ कि जब बच्चा सोया हुआ रहता है तब आप उसको मसाज दीजिए जिससे कि बच्चे को सोते समय पे जो रिलीफ मिलेगा वो बहुत ही अच्छा होएगा। जो मसाज देंगे उसको समय मिलेगा थोड़ा उसको ट्रीट करने के लिए। तो इस प्रकार से आप बच्चों को मसाज दे करके सर्दी जुकाम को सही कर सकते हैं। अचानक बच्चे की नाक बहने लगी, थोड़ा सा कटोरी में गर्म पानी करना है, एक कॉटन का छोटा सा कपड़ा लेना है, उसे अच्छे से उसमें डीप कर लेना है और गरम गरम जो नाक पर आप इस तरह से पट्टी लगाएंगे बच्चे को तो काफी आराम मिलेगा। उसका जो नाक बह रहा था वो बिल्कुल सही हो जाएगा। बच्चे को इस प्रकार से छींके आ रही थी, बहुत ही ज्यादा बच्चा परेशान हो रहा था तो वो बिल्कुल सही हो जाएगा। बच्चे के नाक एकदम से बंद हो जाते हैं, सांस नहीं लिया जाता है और फिर वो मुंह से सांस लेता है तो बच्चे को प्यास भी ज्यादा लगती है। ऐसे में आपको क्या करना चाहिए, गर्म पानी करना है, उसे ठंडा कर लेना है और वही पानी आपको बच्चे को पिलाना है। चाहे बच्चा 2 ड्रॉप पिए या फिर आधी ग्लास पिए या 1 कप पिए। गुनगुना पानी जब तक बच्चे को सर्दी जुकाम रहे तब तक आप वही पानी पिलाइए जिससे कि बच्चे को काफी आराम मिलेगा।
मिलेगा। करिए कि अगर बदलता मौसम में, ठंडा मौसम है, तो आप बदलते मौसम में मालिश करने के बाद बच्चों के लिए गर्म पानी का चूज करें। गर्म पानी से नहलाने से बच्चों को एकदम से सर्दी जुकाम नहीं होता। बदलता मौसम कितना भी रहेगा तो एकदम से पानी अगर बच्चों के ऊपर हम डालते हैं तो ठंड से कांपने लगते हैं। इसीलिए इस बात का ध्यान रखें कि आप अगर मसाज दे रहे हैं तो बदलता मौसम में पानी से ही बच्चे को नहलाएं। इस प्रकार से बच्चे की नाक बहुत ही ज्यादा बह रही है तो रात को सोते टाइम भी आप थोड़ा सा गर्म पानी के अंदर 1 या 2 बूंद तुलसी के अर्क की डाल दीजिए और वो पानी बच्चों को पिलाइए, जिससे अगर कोई भी संक्रमण हुआ है तो वो भी बिल्कुल सही हो जाएगा। तो आज से अगर आपको थोड़ा सा भी कुछ लक्षण नजर आता है बच्चों को कि सर्दी जुकाम हो गया है तो तुरंत उपाय अपनाएं ताकि बच्चे बिल्कुल सही हो सके, वो ज्यादा चिड़चिड़े ना होए और बिल्कुल भी परेशान ना हो। साथ बच्चों के नाक के अंदर कई बार कफ जम जाता है, कुछ सूखा सा जम जाता है, गंदगी से बढ़ जाती है, जिसके कारण भी बच्चे सांस नहीं ले पाते। तो थोड़ा सा सरसों का तेल आप गर्म करिए और एक जो ईयरबड होता है उसकी सहायता से आप थोड़ा सा नाक के यहाँ पर अंदर इस तरह से लगा दीजिए, जिससे कि बच्चे का नाक बिल्कुल साफ हो जाएगा। थोड़ा सा पहले गर्म पानी से एक पट्टी बना करके अंदर नाक में इस तरह से डाल करके साफ कर लीजिए ताकि बच्चों का अगर गंदगी भर गई है तो वो भी बिल्कुल साफ हो सके, सांस लेने में उसे किसी प्रकार की समस्या ना हो। और फिर इस तरह से ऑयल लगा दीजिए जिससे कि बच्चे को काफी आराम मिलेगा। काम होते ही, नाक बंद होते ही, नाक बहते ही बच्चे बहुत ही ज्यादा चिड़चिड़े हो जाते हैं। इसीलिए बच्चों के साथ थोड़ा प्यार से पेश आए, उन्हें थोड़ा सा प्यार से रखे और ट्रीटमेंट जो भी आप करते हैं उन उपायों को बिल्कुल कंटिन्यू रखें ताकि बच्चा बिल्कुल सही हो जाए। खाने पीने का बच्चों को लिक्विड ज्यादा दे ऐसे समय में, जैसे गर्म पानी आपको पिलाना है, कुछ जूस वगैरह आपको देने हैं, बच्चों को ऐसी ड्रिंक देनी है जिससे कि बच्चे का इम्यूनिटी सिस्टम बिल्कुल सही हो जाए, क्योंकि इम्यूनिटी सिस्टम खराब होने से भी बच्चों को सर्दी जुकाम हो जाता है। इसी से भरपूर अगर कोई सी भी वस्तु, फ्रूट अगर आप बच्चों को खिलाते हैं तो बच्चे का कफ, सर्दी जुकाम बिल्कुल सही हो जाता है। तो इस प्रकार से बच्चों को थोड़ा सा भी नाक बहे, सर्दी जुकाम लगे तो आप इंस्टेंट इन सब उपायों को करें, तब तक बच्चा बिल्कुल ठीक ना हो जाए, जब तक आपको इन उपायों को करना चाहिए। अगर ये छोटी सी जानकारी आपको पसंद आई है तो सबके साथ शेयर करें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट जानकारी के साथ में। थैंक यू सो मच।